जो आईसीटी का इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे सामने आया, इसमें इसका यूजेस दो तरह से है। एक तो ये है कि हम लोग पेडागोजिकल यूजेस करते हैं, और दूसरा जब हम लोग लर्न करते हैं तो कभी कभी वी आर लाइक एट ए वेरी अर्ली स्टेज वी यूज सम ऑफ द थिंग्स एज ए टूल। सो हाउ वी स्टार्ट एंड हाउ वी स्टार्ट अप्लाइंग एंड हाउ इट गेट्स इन्फ्यूज इन टू द सिस्टम एंड हाउ इट स्टार्ट ट्रांसफॉर्मिंग द हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस और आवर पेडागोजी इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट एंड द टीचर शुड ऑलवेज बी माइंडफुल एंड दिस पोस्ट कोविड सिनेरियो हैज टॉट अस अ लॉट। सो आई थिंक दैट इन दिस सिनेरियो दिस कोविड इज द ग्रेटेस्ट टीचर विच has given an opportunity to learn about many of the challenges which we used to think that it is not possible, but everything is becoming possible because we have been incapacitated and whatever we had is actually being questioned that this cannot be done because this is impaired by the COVID situation. So what you see in this slide that we have to take this pedagogical uses of ICT willingly. And then we have to apply these tools in our teaching methodology so that we become very productive. So sometimes when we do it, we develop a kind of habit of cut paste. So what we do, it becomes very easier. You take something from this text, something from there, and then you organize. Now it is not permissible in the sense that you are easily caught. You can be always caught. So how these issues of ethical related things need to be inculcated in such a manner that everybody, all the stakeholders, be it the students, PhD students, and also the faculty members, they are mindful that how to take these challenges in a manner that it does not reflect on the functioning of the university. So there are many things, and we have to review our curriculum as well. The literacy is important. Literacy should not be limited only to application of these basic skills, but we have to take a call on that. And sometimes when we have started in silico studies, जहाँ पर हम लोग कुछ कंप्यूटर के मॉडल्स यूज करते हैं, वो कोड्स बिना जाने हुए ब्लैक बॉक्स की तरह, what we do, we learn only how to generate input files, and then without knowing what is there inside the black box, we generate output files, and then we publish. So sometimes the processes which are parameterized and which are written by some code generate a lot of error. And those errors are, unless otherwise you have looked at those processes and also the validation of those processes through those computational codes, you may not be very sure that whatever you are going to give as an output is a garbage or it is actually something meaningful. So in that sense, the application and also infusing and having a full command on the ICT tools will make you a kind of person who can have a little chance of committing errors in whatever means we can think of. So these are some of the things which has to evolve, and this is evolving. It is not because of our choice. It's because of the compulsions which we have nowadays, because we are all meeting through this virtual platform, and unless otherwise it was not possible to organize such a meet in which many people can participate and lecturers can from all across the country or outside the country can participate in such kind of meets. So methodology and also the news, what I am going to talk about, you know, ethics is, as defined in dictionary, is a branch of knowledge that deals with moral principles. And the moral principles are that govern a person's behavior or conducting of an activity. So this is a definition, but that definition will not lead to any kind of conclusive sort of thing that how to behave in such a manner that the ethical things are not compromised. So if you elaborate this concept of ethics, the definition of ethics, again the question becomes, what is right or wrong? So हमारे वांगमय में ये शुरू से ये प्रश्न रहता है कि धर्म क्या है, अधर्म क्या है। तो धर्म और अधर्म का मतलब केवल इतना होता है कि what is right and what is wrong. So before I start looking at other Western philosophy, I'll talk to you about one such Gita,
गीता के बाद भी एक दूसरी गीता है जिसको हम लोग उद्धव गीता के नाम से जानते हैं, और उद्धव गीता का प्रश्न यह है कि कृष्ण के जो एक्ट्स थे और कृष्ण की जो टीचिंग्स है उसमें कहीं कहीं पर विरोधाभास है। कॉमन मैन, एक सामान्य व्यक्ति को लगता है कि ये कहते कुछ है करते कुछ है, जहां काम करना होता है, जहां अपना काम निकालना होता है, वहां पर तो आउट ऑफ द वे जाकर के चीजों को कर देते हैं, जो अदरवाइज ही सेज इज नॉट पॉसिबल, इट शुड नॉट बी डन। तो व्हेन ही वाज कंक्लूडिंग हिज अवतार, इट इज सेड, इट इज रिटन समवेयर, कि जब उनका अवतार खत्म हो रहा था तो अपने एक मित्र थे उद्धव, जिससे उन्होंने कहा कि अब देखो भाई, सबने तुम्हारे पूरे जीवन भर में जब मेरा अवतार था, मेरे पास सुपर नेचुरल पावर्स थे, दे आस्क्ड एंड आई हैव ऑलरेडी गिवन टू एवरीबॉडी, लेकिन यू आर द क्लोजेस्ट फ्रेंड, यू हैव नेवर आस्क्ड एनीथिंग, अब मेरे पास वक्त कम है, अब मुझसे तुमको जो मांगना है, जो पूछना है पूछ लो। तो उद्धव वॉज सरप्राइज टू नो कि ऐसा क्यों कह रहे हैं, और जब उन्होंने कहा कि आप पूछना चाहते हैं तो हम प्रश्न आपसे पूछते हैं, तो उन्होंने पूछा कि ये बताइए कि अपात बांधव कौन है, अपात बांधव का मतलब कि ट्रू फ्रेंड कौन होता है। तो उन्होंने कहा इट्स वेरी सिंपल, अच्छे मित्र का मतलब है कि बिना बुलाए जब आवश्यकता पड़े तो आपके वो काम आ सके, और ये कहना था कि उद्धव के आंखों से आंसू आने शुरू हो गए, उन्होंने देखा था कृष्ण के उस लीला का पार्ट कि जब द्रौपदी का चीरहरण हुआ या द्रौपदी को पत्नी होने के नाते उनको वस्तु की तरह इस्तेमाल करके किसी ने जुआ में लगाया, तो उन्होंने यही प्रश्न पूछे कि आप बताइए कि आप कहते तो अपात बांधव पांडवों के लिए आपके अलावा कौन था, तो आपने ऐसी स्थिति क्यों उत्पन्न होने दी कि द्रौपदी को दांव पे लगना पड़ा, और जब चीरहरण की स्थिति आई तब आप उपस्थित हुए। वेरी नाइस एक्सप्लेनेशन, और उस एक्सप्लेनेशन को जो उन्होंने दिया वही उद्धव गीता का कंटेंट है। अब उद्धव गीता का जो कंटेंट है वो हम यहाँ नहीं कहने जा रहे हैं, तो मेरा यहाँ कहने का तात्पर्य ये है कि जो राइट और रॉन्ग की जो परिभाषाएं हैं उसका एक हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट है, वो समय के साथ बदल भी रहा है, और इसके कई स्टेजेस हैं जिसके बारे में हम आपका ध्यान आकर्षित करेंगे, और ये इवॉल्विंग है, इट इज नॉट दैट टुडे व्हाट वी से, एंड इन फिजिक्स ऑल्सो, इन ऑल in our knowledge also sometimes we believe that this is there and this is all observed, but another theory disproves that, so we have to always be vigilant and we have to find it out what is the right or what is the wrong। so ye jo bhed buddhi hai, bhed buddhi ka matlab jisko hum log vivek kehte hain, ye teachers mein iska samavesh hona chahiye, aur कभी कभी ऐसा होता है जबकि ऐसी स्थितियां हमारे समक्ष आती है जब वी आर कॉन्फ्रंटेड विद दिस काइंड ऑफ सिचुएशन दैट व्हाट इज राइट व्हाट इज रॉन्ग हाउ टू डिसाइड दैट, देन यू हैव टू हैव सम कोर्स ऑफ एक्शन बाय विच यू कैन, इट इज नॉट दैट इट इज बिकॉज ऑफ ट्रेडिशंस, बिकॉज ऑफ रिचुअल्स वी आर डूइंग दिस एंड दिस शुड बी एक्सेप्टेड। तो जहां भी ट्रेडिशंस की बात हम करते हैं कि ये ट्रेडिशंस है, इसका मतलब कि हम लोग एथिक्स के प्रैक्टिसेस को कॉम्प्रोमाइज करते हैं। तो जो पहला प्रश्न है, अगर हम पूछते हैं कि व्हाट इज एथिक्स, सो व्हाट मेक्स एन एक्ट मॉरली राइट और रॉन्ग, दिस इज ए क्वेश्चन ऑफ कंडक्ट विच विल बी टॉक्ड अबाउट रिसर्चेस विच वी डू हियर। व्हाट मेक्स ए पर्सन और समथिंग गुड और बैड, ए क्वेश्चन ऑफ वैल्यू। और आप देखते होंगे कि जहां भी ह्यूमन सब्जेक्ट है, जैसे कि आजकल कोविड का टेस्ट चल रहा है, वैक्सीन्स बनाई जा रही है, वैक्सीन्स के ट्रायल्स होने होंगे, तो जब वैक्सीन के ट्रायल्स होने होंगे तो उसके लिए जो एथिकल इश्यूज हैं वो क्या है, क्वेश्चन ऑफ वैल्यूज क्या है, हाउ टू ड्रॉ द करेक्ट कंक्लूजन अबाउट व्हाट वी ऑट टू डू और व्हाट काइंड ऑफ पर्सन वी ऑट टू बी, हमको क्या बनना चाहिए, हमको क्या करना चाहिए, ये प्रश्न ऐसे हैं जो कभी कभी कहने के लिए यक्ष प्रश्न बन जाते हैं कि हमको होना क्या चाहिए, क्या करना चाहिए। तो जहां तक पहला और दूसरा प्रश्न है, ये थियोरिटिकल है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, लेकिन तीसरा प्रश्न आपके समक्ष आएगा कि हम ये थ्योरी पढ़ा के चले जाएं, तो आप इन प्रश्नों का उत्तर प्रैक्टिकली आप क्या करना चाहेंगे, इसकी मॉरल रीजनिंग क्या हो, जिससे कि हम जो कोई कार्य कर रहे हो तो उसमें व्हाट इज द क्वेश्चन ऑफ कंडक्ट एंड व्हाट इज क्वेश्चन ऑफ वैल्यू, इन दोनों के बीच में सामंजस्य कैसे स्थापित करें, उनका वास्तव में नीर छीर का जो अंतर है भेद बुद्धि के द्वारा, उसको हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर पाए, ये हमारे पास कैपेबिलिटी आनी चाहिए। तो वाई दीज एथिकल प्रिंसिपल्स आर देयर, तो अब अगर हम लोग देखें वैसे तो जो हमारा मॉरल बिहेवियर है उसमें हम लोग बताते हैं कि
ईमानदारी होनी चाहिए, अपने बात वचनबद्धता हमारे साथ होनी चाहिए, किसी की भी मदद करनी बात की बात होनी चाहिए कि हम मदद करने के लिए हमेशा तैयार हों, और दूसरों के अधिकारों के बारे में हम सजग हों, उनकी बात को माने। और यही कॉन्स्टिट्यूशन भी आपका कहता है कि वहां पर आपकी ड्यूटीज फंडामेंटल राइट्स इज ऑल डिफाइंड ऑन अलोंग दीज वैल्यूज इन अलोंग दीज बिहेवियर्स। व्हाट इज बैड? जस्ट कंट्ररी टू दिस, झूठ बोलना, स्टीलिंग, चोरी करना। चोरी करने का मतलब केवल फिजिकल चीजें नहीं, आप किसी की आइडिया चुराते हैं, या आप किसी को बिना एक्नॉलेज किए कहीं बात करते हैं, या आप अदरवाइज डिसीव करते हैं जिससे दूसरों को हानि पहुंचे या ना पहुंचे, या हानि पहुंचाने के उद्देश्य से। दीज आर कंसिडर्ड टू बी बैड थिंग्स। लाइक अदर थिंग्स व्हाई दीज एथिकल प्रिंसिपल्स आर इंपॉर्टेंट, दैट the universality of ethical principles are always there. In same manner in all countries, cultures, communities, it should be same. ऐसा है नहीं, काफी आप देखेंगे कि ये relativity principle भी है, लगता है एक country से दूसरी country में, एक community से दूसरी community में relativity भी है, साथ ही साथ एक universality का भी concept है, सार्वत्रिक उन principles का, उन सिद्धांतों का प्रचार और प्रसार भी है, जिसको लोग उसको मानते भी हैं। जहां तक वैल्यू एजुकेशन का प्रश्न है, हमने आपको बताया कि व्हाट इज गुड व्हाट इज बैड, सो केयरिंग एंड कंपैशन फॉर अदर्स, प्लानिंग एंड डिसीजन मेकिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, सिटीजनशिप, ऑनेस्टी एंड ट्रस्टवर्दीनेस, इंटीग्रिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पेक्ट फॉर अदर्स, दीज आर सम ऑफ द थिंग्स विच नीड टू बी इनकलकेटेड, नीड टू बी पार्ट ऑफ आवर क्यूरिकुलम, जो कि हम लोग शायद ये मान के चलते हैं कि ये बच्चा घर से पढ़ के आता होगा। बच्चा घर से पढ़ के तो आता ही है, लेकिन हमारी भी जिम्मेदारी बनती है, और हमारी जिम्मेदारी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में और भी बढ़ जाती है, क्योंकि जब सृजनशीलता, जो क्रिएटिविटी है, हम उसे उम्मीद करते हैं, और अब तो हमने उम्मीद की है कि अब लोअर लेवल से ही क्रिएटिविटी नई एजुकेशन पॉलिसी में आधारभूत तत्व के रूप से सम्मिलित हो, तो हमारी जिम्मेदारी यहाँ भी बन जाती कि हम एक सजग प्रहरी के तौर पर ये देखें कि ये वैल्यूज वो कैरी करता है कि नहीं करता है बच्चा, या हमारे समक्ष, जैसा अभी माननीय कुलपति जी ने कहा कि हम लोग रोल मॉडल के तौर पर हैं, हमारा जीना केवल इतना नहीं है कि हम एक टीचर की तरह हमने अपने को कंटेंट कर लिया और अब इसके बाद मुझे आवश्यक नहीं है, एक स्टूडेंट के तौर पर लगातार सतत रूप से सीखते रहना, और सीखते हुए चीजों को ये जानना कि क्या हमको आता है और क्या नहीं आता है। इस क्वेस्ट में अपने विद्यार्थी को भी सम्मिलित करें, और सम्मिलित जब करते हैं विद्यार्थी को, तो विद्यार्थी भी ईमानदारी के साथ उन चीजों को आगे लेकर के चले, ये महत्वपूर्ण है। वेस्टर्न फिलॉसफी, हमने अभी सार में गीता के बाद उद्धव गीता की बात की, आप इस पर कभी जाइएगा पढ़िएगा, मेरे पास इस विषय वस्तु का संक्षेप में विवरण प्रस्तुत करना था, तो हमने उसमें डिटेल आपके समक्ष नहीं रखा, लेकिन अगर वेस्टर्न फिलॉसफी की बात करें तो तीन मुख्य सिद्धांत हैं, जहां पर अरस्तु के अनुसार वर्च्यूज आर डिस्पोजिशंस टू एक्ट इन वेज दैट बेनिफिट बोथ द पर्सन पजेसिंग देम एंड सोसाइटी। अब अच्छी बात का मतलब, अगर हम लोग एक दूसरे के साथ में कुछ ऐसा भी कर रहे हैं जो दोनों को फायदा पहुंचा रहा है, वो गलत ही सही, ऐसे वर्च्यूज। अब ये क्वेश्चनिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आता है कि क्या both the parties are benefiting, then it the virtues can be considered as the ethical part or not. Kant says that humans are bound from a knowledge of their duty as rational beings to obey the categorical imperative to respect other rational beings. So you have to get guided by this principle. जहाँ तक utilitarianism का मतलब है कि एक action तभी right होता है जबकि हैप्पीनेस को प्रमोट करता है, जब ये चारों तरफ खुशी का माहौल दे। ग्रेटेस्ट हैप्पीनेस ऑफ द ग्रेटेस्ट नंबर्स शुड बी द गाइडिंग प्रिंसिपल ऑफ कंडक्ट। तो हम लोग ये अपने उसमें बात भी करते थे कि जो हमारा व्यापक और एक नैरो गोल, तो जैसे ही नैरो गोल की बात होती है और नैरो गोल के कंसेप्ट में एक व्यापक उसका परिदृश्य समझ में आता है, तो इंपॉर्टेंस इज गिवन to the common goal, not to the individual goal, and that is what is emphasized is in this utilitarianism,
बट हाउ डू वी मेजर एंड कंपेयर हैप्पीनेस? अब ये कहा जाए कि सब लोग खुश रहे, उनके अंदर सुखी रहे, सो शुड वी फोकस ओनली ऑन द कॉन्सिक्वेंसेस rather than the motive or intrinsic nature of an action. तो अब ये ends क्या है और means क्या है? अगर किसी साध्य और साधन, साधन हमारा गलत है और लोग खुश है, या साधन हमारा सही है और साध्य गलत है, end product is something which is not desirable. So how to make a balance? What is this utilitarianism is all about? So we have to think about these things in a broader manner. So I'll talk about these aspects philosophically and some kind of conclusive evidences if time permits. So what is this ethical relativism? अभी हमने बताया कि ये समय के साथ में, काल के सापेक्ष, जो दिक काल स्पेस टाइम है उसके रिस्पेक्ट में ये रिलेटिव है. तो कभी कभी ये जो एथिक्स है इज डिफाइंड बाय डिफरेंट पीरियड्स ऑफ टाइम इन हिस्ट्री, किसी सोसाइटी के ट्रेडिशंस पर. कोई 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 क्षण ऐसा था जबकि आपके समय स्पेशल सर्कमस्टांसेस पैदा हो गए जिसके कारण आपको ऐसा निर्णय करना पड़ा, जिसको कहते हैं आपात, यानी कि एक्सिजेंसी में यू हैव टू हैव सम काइंड ऑफ थिंग विच यू जस्टिफाई दैट बिकॉज ऑफ दैट आई हैड टू ओपन फायर टू सेव माई सेल्फ और टू सेव समबडी. पर्सनल ओपिनियन, इट मे बी योर पर्सनल ओपिनियन दैट दिस इज वॉट इज करेक्ट, दिस इज नॉट इज बैड. So meaning given to ethics are relative to time, sometimes to place, and also to circumstances, and sometimes the persons involved. तो कभी कभी होता है कि जो लोग समर्थ है उनको कोई दोष नहीं लगता. ये तुलसीदास की एक चौपाई भी है कि समर्थ को नहीं दोष गोसाई. तो ये पर्सन इन्वॉल्व के साथ भी होता है कि कभी कभी उसने कुछ किया सही है गलत, तो उसको हम लोग जस्टिफाई करते हैं, अरे वो कैसे गलत कर सकते हैं. ठीक है, coming to the historical perspective of this ethics, so the first stage is moral authority is shifted from above humans. So ye kaha jata hai ki divine koi force hai wo usse pehle stage mein humne usko shift kiya ki now this value, this ethics comes to humans. So this is the first stage. The second stage is when the extending the belief that humans are responsible only to humans. So that led to rise of nihilism and relativism. And the third stage is the focus shifted from individual to public ethos toward utilitarianism. So abhi humne jo aapko teen theories batayi hai, jo teen bade bade philosophers ka naam bataya, uske jo consequences the unko teen historical perspectives mein baat sakte the ki jab upar ek satta ka jo niyamak tha usse uth kar ke mere paas baat aayi, ek vyakti ke paas, manushya ke paas, to first stage hai. जब लोगों ने यह मानना शुरू किया कि ये केवल जो ह्यूमंस आर रिस्पॉन्सिबल ओनली टू ह्यूमंस, देन थर्ड स्टेज व्हाट बिकेम दैट फ्रॉम इंडिविजुअल टू पब्लिक एथिक्स. सो इट एनलार्ज द कॉन्सेप्ट. सो नाउ अप्लाइड एथिक्स बिकेम पॉपुलर, वर्चू एथिक्स स्टार्टेड गेनिंग ग्राउंड, एंड दीज आर सम ऑफ द रेफरेंसेस थ्रू विच यू कैन फाइंड दैट व्हाट दीज एक्चुअली मीन. So assuming this part, the philosophical ethics, that humans are basically good and can be more ethical, reason is a sufficient basis for developing ethics, or humans are accountable only to other humans, ye jo concept hai philosophical ethics ka, ye assumptions hai, ye keval aur keval mana gaya hai, maan liya gaya ki aisa hai. Aur agar aap jaye dekhne anya theories par, to nature is the ultimate reality. Where is what we call that humans are basically good and can be more ethical, where is nature is the ultimate reality and humans are not in a way humans, but they are essentially animals. They are also guided by some of the animal instincts. So truth and right are intrinsically time bound and changing, and because of that aapne dekha hoga ki abhi jo functional MRI ka jo concept aaya, jisse hum log khas karke America mein people have started law के भी लोग यहाँ दिख रहे हैं, तो वहां पर लड़ाई ये होती है कि साहब ये गलती इसकी नहीं है, गलती तो ऐसा इसलिए है कि उसके ब्रेन का ये वाला पार्ट बिकॉज ऑफ दिस केमिकल लोचा दैट बिकेम एक्टिव एंड बिकॉज ऑफ दैट ही कमिटेड सुसाइड और ही कमिटेड मर्डर. इट इज नॉट दिस फेलो हु इज रिस्पॉन्सिबल, बट द पार्ट ऑफ दैट ब्रेन दैट बिकेम एक्टिव बिकॉज ऑफ दिस केमिकल एक्टिविटी. सो नाउ वॉट यू से दैट योर रैशनैलिटी गोज and you become animal,
under that instinct. So then what you have to do? You have to think what is right and what is wrong. And you have to have some kind of changes. And you will see that constantly evolving society, the juvenile act has also changed. और उसमें भी परिभाषाएं बदली जा रही हैं, तो इस समय के साथ में, काल के साथ में ये बदलने वाली बात है, जिसको कि हम लोग लगातार इसके लिए प्रयत्नशील है. तो हाउ वी आर गोइंग टू लोकेट दिस एथिक्स विद फिलोसफी, वेयर एज मेटा एथिक्स इज कंसर्न्ड, व्हाट इज गुडनेस एंड व्हाट आर गुड एंड बैड, हाउ दीज गुड एंड बैड आर डिटरमिंड, दीज क्वेश्चंस आर पेरेनियल एंड दे विल ऑलवेज बी कंसीडर्ड एज इफ इट इज येट टू बी रिजॉल्व. Whereas in case of normative ethics, what should we do? ये जो deontology है, जिसमें कि utility, virtue, teleological और दोनों goals को मिला करके हम बात करें, जो ethical theory है, जो applied theory ethics, इसके बारे में बात की हमने, utilitarianism है, वो in specific situation, if it is helping a lot or it is good for common people or larger number of people, then you derive notions about that part accordingly. तो अब ये इसको हम summarize कर रहे हैं. जैसे अगर आप monotheist में जाइए, जो हमारी philosophy के, हमारे अपने भारतीय दर्शन के जो अंग है, कि kingdom किसके पास है, divine kingdom is coming from where, God who is sovereign, power is vested with the God and is delegated sometimes. So the goal is what, we have to please the God. Who are the people? Sinful, हमेशा गलत काम करते हैं, तो उनको हमको रास्ते पे लाना होता है. Accountable to God. So this is monotheistic part. Whereas in case of philosophical or anthropological or utopian part is what? Kingdom is political, is social. God is nobody, but we are the gods. Power is ours. So we say governed by the people, for the people, of the people is ours by reason, majority. Fourth goal is what? To please people or ourselves. Who are the people? People are basically good, optimistic, and we are accountable to whom? Not to the God, but to the people. Whereas in case of animistic, something different is talked about, and it is talking about the spirits. So these are some of the ethical theories in which I have just listed. Those are the teachers, majority of the participants are teachers, and this is only to make you aware that these kind of discussions have always been part of our discourses. Pehle se lekar ke aaj tak hum lagatar isi ki baat karte hain ki ethics kya hai, morality kya hai, humko dharm aur adharm mein antar kya hai. Aur aap dekh rahe honge ki jo vishad vyakhya aajkal chal rahi hai wo apni jagah pe hai, lekin is tarah ke prashn hamare paas hamesha chahe lagu hai aur samne uplabdh hai. So moral truth exists or moral truth does not exist. To iske tamam counter और इनके पक्ष में ये सारी थियरीज आपके समक्ष है. सो आई एम नॉट गोइंग टू गो इनटू द डिटेल्स, बट एज फार एज व्हाट इज द राइट, व्हाट इज द गुड एंड व्हाट शुड बी द वर्च्यू और द कैरेक्टर फ्रॉम दिस पॉइंट ऑफ व्यू, जो मॉरल थियरीज है कि आपका बेसिस क्या है, कि एब्सोल्यूट रिलेटिविटी है ही नहीं है, तो उस केस में क्या होगा एक्टिविटी के तौर पर, कि अगर सब कुछ एब्सोल्यूट है तो हमको मानना ही मानना है, अगर एब्सोल्यूट नहीं है तो हम कंपेयर करके हम अपनी बात रखेंगे कि विच वन इज करेक्ट. आई हैव एन अपॉर्चुनिटी टू डिसाइड विच व्हाट इज गुड व्हाट इज बैड. एग्जांपल्स कैन बी यूनिवर्सल प्रिस्क्रिप्टिविज्म वेयर कांट द वे ही प्रिस्क्राइब्ड एंड नेचुरल लॉ इज द आउटकम ऑफ दिस ड्यूटी बाउंड मॉरल वैल्यूज. लाइकवाइज दिस कॉन्सिक्वेंशियल इज बिकॉज ऑफ द बेसिस इज कॉन्सिक्वेंसेस. You weigh them. You have a utilitarianism into it, and examples are other than utilitarianism, egoism, hedonism, and naturalism. Virtue characters are again being defined that way. So, अब यहाँ देखिए, ये जो हमने आपको एक बहुत पुराने समय की बात उठाई है, यहाँ पे Edison was wise, even though it led to disastrous consequences, if the evidence at hand indicated it was the best one to make. And the Edison was foolish. So this is one part of the story. Edison was wise, even though it led to disastrous consequences, if the evidence at hand indicated it was the best one to make. Dusri choice kya hai ki, and Edison was foolish, even though it led to the happiest possible consequence, if it was unreasonable to accept
the consequences which actually we wanted to have. तो हमारे पास ये जो साध्य और साधन का की बात है कि हमारा जो means है और जो ends है उनमें भी आपस में संबंध, ये नहीं कि हमने कोई काम अच्छा होकर दिया लेकिन रास्ता गलत अपनाया, रास्ता गलत अपनाया, हमने कोई थ्योरी प्रपोज कर दी और उसको प्रपोज करने के पहले हमारे assumptions ही गलत है, बट वी आर अराइविंग एट गुड रिजल्ट विच मैचेस विद दैट यू हैव फॉलोड द करेक्ट पाथ. अभी आप जो इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट IMD है, कुछ वर्षों तक इन लोगों ने स्टैटिस्टिकल प्रोडिक्शंस किए थे और स्टैटिस्टिकल प्रोडिक्शंस में वो करते क्या थे कि एक बेस ईयर मान करके एक प्रेडिक्टर होता था और एक प्रेडिक्टांड होता था, उसके आधार पर वो बताते थे कि इस वर्ष का मानसून कैसा होगा. तो बेस ईयर के सिलेक्शन पर सब कुछ निर्भर करता है कि अगर आपने हरा भरा, ये माननीय कुलपति जी इस बात को भी रेखांकित करेंगे कि इकोनॉमिक्स में भी अगर आपने बेस ईयर गलत चूज कर लिया तो उसके कंपैरिजन में अगर आप कोई चीज प्रिडिक्ट करते हैं तो उसकी पिक्चर कभी इंडिया शाइनिंग हो सकती है, कभी वो डूम पिक्चर भी आ सकती है. सो दिस इज ऑलवेज कंट्रास्टेड एंड देन वी स्टार्टेड प्रिडिक्टिंग द मॉनसून ऑन द बेसिस ऑफ डायनामिकल थियरीज एंड डायनामिकल थियरीज आर ओनली इक्वेशंस. व्हेन इट इज द इक्वेशंस आर सॉल्वड यूजिंग द डेटा, रियल टाइम डेटा, एंड देन वी प्रिडिक्ट व्हाट इज गोइंग टू हैपन विद द विंड वेलोसिटी, विद the rains which are coming. So that way, so from statistically we move to that part and then we could say that now our theories are correct and we are giving good predictions. So the tarika hi, jo basis assumption hi aapke galat hai aur aapke paas maan lijiye ittefaq se result match kar gaya, so iska matlab ye nahi ki aapne solve problem solve kar liya and you are ethically correct. Your means should also be correct as well as your ends. तो टीचर्स के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, व्हाई दिस पार्ट इज बीइंग टॉट हियर. तो आप देखिए यहाँ पर एक छोटा सा कार्टून इस कोने में दिख रहा है. ये कार्टून दिखा रहा है कि एक डॉक्टर के पास एक कोई टीचर गए दिखाने अपना हार्ट, और आजकल हार्ट का जो लंग्स का जो एक्सरे है वो लोग कोविड दिखाने की कोशिश करता है क्योंकि जब कोविड चला गया लंग्स तो को बर्बाद कर दे रहा है. लेकिन हार्ट इसको देख करके डॉक्टर ने कहा कि देखिए आपका हार्ट जो है वो स्लाइटली लार्जर देन द एवरेज ह्यूमन हार्ट, बट That is because you are a teacher. So teacher का मतलब वो physiologically नहीं कि उनका heart बहुत बड़ा होता है कि उनके चारों chambers बड़े बड़े हो, नहीं, वो उसका connotation ये है कि आपके अंदर सभी प्रकार के triads होने चाहिए. केवल technical skill ही नहीं कि आप बहुत बड़े ज्ञाता हैं, आपके अंदर social emotional skills भी होने चाहिए, service learning भी आनी चाहिए, character triads भी चाहिए. और ये इंटीग्रेटेड अप्रोच जब तक हम लोग नहीं लेंगे तब तक एक रोल मॉडल के तौर पर हम लोग उभर के नहीं आ सकते, और उसमें एथिक्स प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल. सो व्हाई एथिक्स इज इन रिसर्च इज इम्पॉर्टेंट इज बिकॉज टू प्रोटेक्ट राइट्स एंड वेलफेयर ऑफ रिसर्च पार्टिसिपेंट्स एंड टू प्रोटेक्ट द वाइडर सोसाइटी और कम्युनिटी विद इन विच द रिसर्च इज बींग कंडक्टेड. हमारे रिसर्च का अभी आप लोगों ने देखा होगा कि जब से कोविड आया तब से लगातार कुछ ना कुछ नई रिसर्चेज आ रही, और अभी पिछले हफ्ते में 4 दिन पहले साइंस में एक पेपर आया जिसमें यह बताया गया कि मेल मेंबर्स आर मोर वल्नरेबल बिकॉज उनका जो एक लास्ट अनपेयर्ड एक जो XY क्रोमोसोम है उसमें Y अकेला पड़ जाता है एंड फीमेल हैव XX. सो इफ देयर इज अ बैड जीन देन the problem relating to interferon, the antibodies, they are not properly secreted or in a way synthesized in male members, and because of that the fatality is more in male as compared to females. So our goal, which is actually in the way of understanding things, is to protect what it is in the welfare of the participating research, मतलब कि जिसके ऊपर हम ट्रायल करने जाएंगे कल के दिन में उनको भी बताना पड़ेगा. एंड आई कम टू दैट व्हाट आर दोज इश्यूज व्हिच वी हैव टू टेक केयर. सो टू प्रोटेक्ट द वाइडर सोसाइटी और कम्युनिटी विद इन विच द रिसर्च इज बीइंग कंडक्टेड इज रिक्वायर्ड, एंड फॉर दैट इथिक्स प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल. सो फॉर हैविंग दिस एथिकल इश्यूज वी शुड हैव ए मॉरल डिसएग्रीमेंट्स विच आर which may not be, see, moral issues are often controversial
कि हम लोग मॉरेलिटी की बात करें एंड इट शुड बी ओपन एंड इट इज ओपन एंडेड, इज डिफिकल्ट टू अराइव एट सम कंसेंसस. तो जब तक इथिक्स को मॉरेलिटी के साथ में जोड़ करके कि साहब मॉरली हम बहुत स्ट्रांग है और हम इथिक्स करते क्वेश्चन है, सो वी आर इग्नोरिंग और वी आर अंडरमाइनिंग एथिक्स, सो दैट शुड नॉट हैपन. सो कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एथिकल इशूज बिकम्स इंपॉर्टेंट. हाउ सीरियस कुड पीपल डिसएग्री विद वन अनदर. जब तक कि आपके अंदर क्वेश्चनिंग नहीं है, जब तक आप किसी बात को रैशनली चीजों को समझने की कोशिश नहीं करें और डिसएग्रीमेंट जो है वो रेडिकल फंडामेंटल हो, पीपल इवन डिसएग्री अबाउट व्हाट एंड हाउ मच दे डिसएग्री, ये सब चीजें आपके क्वेश्चनिंग को पुख्ता बनाती है, इंपॉर्टेंट बनाती है, बजाय इसके कि कोई कर रहा है और उसके मॉरल वैल्यूज को किसी ने क्वेश्चन नहीं किया और उसके बाद आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया. So these are some of the theories in by which we again talk about the set of moral principles which should be followed. Under what circumstances? What are those conditions in which the action is morally right or is not correct? What makes a person or something good or bad? Which I have already talked about. What are those virtues? कैसे हम उसको test कर रहे हैं, ये जो good और bad के बीच में जो difference है इसको अगर आपको क्वेश्चनिंग के थ्रू तय करना हो तो ये आप कैसे करेंगे, ये आपके लिए एक प्रश्न होगा. और प्रैक्टिकली कैसे उसको कर पाएंगे, थ्योरेटिकली तो हमने डिफाइन कर दिया कि ये चीजें हैं, इसको ऐसे होना चाहिए, लेकिन अगर आपके पास कोई केस स्टडी है, उस केस स्टडी को अगर आपको रिजॉल्व करना है, सॉल्व करना है, तो हाउ विल यू यूज योर थ्योरेटिकल नॉलेज टू आंसर द क्वेश्चंस रिलेटिंग टू डिफरेंशिएटिंग हाउ व्हाट इज गुड एंड व्हाट इज बैड. सो दीज आर एंड अगेन शुड नॉट बी different situations or moral rules devised by me only, which is only applicable in a particular condition. It should be universal. So together with the facts about an individual case, we can further judge whether an individual act is morally right or wrong, or whether a person or something is good or bad. So that should be. So there is a person, its actions, or his actions, and then the consequences. Person, what makes a person morally good? अब अगर हम कहें तो डिफाइन करने के लिए कि करेजियस होना चाहिए, काइंड होना चाहिए, डू द मोटिव, कैरेक्टर, इंटेंशन ऑफ द पर्सन मैटर इन डिसाइडिंग वेदर एन एक्शन इज राइट और रॉन्ग. देन एक्शन, व्हाट मेक्स एन एक्शन मॉरली राइट, शुड द मोटिव, कैरेक्टर और इंटेंशन ऑफ द एक्टर बी टेकन इन टू कंसिडरेशन, शुड इट बी सोली डिटरमिंड बाय द कॉन्सिक्वेंसेज, what are the consequences, what constitutes a good or bad. So these three actors, person, action and consequences, these three actors are actually defined or are built the structure of your moral action. When it comes to the, and I'll make my talk general because I am not focusing only on science, I will definitely take some of the issues from management sciences, from other disciplines as well. And I'll try to summarize the things that how these ethical issues are to be addressed in such circumstances. So science, we all know that intellectual and practical activity encompassing the systematic study. This definition. What I say that science is a tale to tell about tale. The teen tale humne likhi. Science is a tale to tell about tale. एक टेल जो है वो स्टोरी है, दूसरी टेल जो है वो कहानी कहने की तरीका है, और टेल का मतलब जो पूछ है, अंत तक पहुंचने का जो तरीका है वो साइंस है. और वो कैसे करते हैं, ऑब्जर्वेशंस लेते हैं, उन ऑब्जर्वेशंस के लिए हमको एक्सपेरिमेंट करना पड़ता है, और उन एक्सपेरिमेंट्स में ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन हो कि अगर वो एक्सपेरिमेंट कोई दूसरा व्यक्ति करे तो वो भी वही प्रेक्षण ले जो हमने लिया हुआ है. अगर हमारे ऊपर वो एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट डिपेंड करता है, उसके ऑब्जर्वेशन डिपेंड करते हैं, तो देयर इज अ प्रॉब्लम विद द ऑब्जर्वेशन एज सच. सो इन साइंटिफिक रिसर्च देयर आर टू मेन क्वेश्चंस, हाउ साइंस शुड बी कंडक्टेड एंड व्हाई पार्ट व्हाट साइंस, हाउ साइंस शुड बी कंडक्टेड. टू डिस्टिंक्ट टाइप्स ऑफ बैड साइंस एंड बोथ have potential implications for sustainable development. अगर हम बात करें कि how science should be conducted, तो मेरी problem कहाँ से शुरू होती है, negligence से, और दूसरा होता है deliberate dishonesty. जब हम negligence की बात करते हैं तो हमने observations लिए, और कई लोग experiment करके लाते हैं, सर हमने देखिए इसमें ये भी मिल गया,
they forgot that the vessel which he used, that vessel is made of iron, and you are getting signature of iron in your material. That means that iron came from your vessel. You have used some herbal medicine, and you are claiming that it is having something very important, something coming from some other unnatural thing. So you have to look at, because you have neglected that part, and because of your negligence, your results comes under scientific misconduct. The second thing is, which is more important and should be looked at, deliberate dishonesty. Jaan boojh karke aap koi cheez prekshan lete samay aapne curve ko seedha dikhana hai, beech mein ek aad spikes aa rahe hai, usko aapne data manipulate kar diya. Ye deliberate dishonesty. So negligence kahan se aaya? Deviation from methodological norms. Jo aapne method formulate kiya, us method ko aap follow karte samay you are negligent while you are taking observations. Whereas in case of deliberate dishonesty, it is not because of the observations you are taking. It is because of your innate inability to appreciate that we should not deliberately do dishonest practices. So deviation from, whenever we go for moral norms, कि हमने गलत लिखा, data को manipulate किया या data fudge किया, वो आपकी deliberate dishonesty है, और वहां पर morality आती है आपकी, जो आपके प्रश्न दोनों ही मिसकंडक्ट है. साइंटिफिक मिसकंडक्ट आपका नेग्लिजेंस भी है, और साथ ही साथ जो डिलिबरेट डिसऑनेस्टी करते हैं दोनों. एक होता है जो रेपुटेबल एरर्स हैं, अब होता है क्या, भारतवर्ष के लिए हमारे साथ कठिनाई है कि हमारे विश्वविद्यालयों के जो डेटा है उस पर लोगों को प्रश्न चिन्ह लगता है कि साहब वहां पर रेपुटेशन का प्रश्न है कि ये वहां से आया, इसमें जरूर कोई गड़बड़ी, कोई नेग्लिजेंस रहा होगा. और दूसरा जो डिसरेपुटेबल एरर्स है, जिसको देखिए हमने इसको क्रॉस किया, deliberate dishonesty which is because of deviation from your moral norms is reputable errors, whereas negligence sometimes is also considered as a disreputable errors, but it should not happen. We have to make ourselves so perfect that whatever we do is reproducible anywhere in the world, and then we gain the reputation that whatever is done in our laboratories is believable. So ye misconduct ka part nahi hona chahiye. और साइंस कैसे किया जाए, मेथोडोलॉजिकल नॉर्म्स क्या है जिसकी वजह से ये नेग्लिजेंस की बात आती है, कैरेक्टराइजेशंस, आपके पास इनोवेशन सेंटर में तमाम कैरेक्टराइजेशन फैसिलिटीज हैं, उनका अगर हम लोग प्रॉपर कैलिब्रेशन ना करें, कैलिब्रेशन इंपॉर्टेंट इसलिए है कि एक स्टैंडर्ड सैंपल से सारी पीक्स निकाल करके जब हमने उसको देख लिया कि वो वही लाई करता है, तब उस कैलिब्रेटेड सैंपल या कैलिब्रेटेड मशीन से हम दूसरे सैंपल्स ऑब्जर्वेशन लेते हैं. Then we say that whatever we are observing is as per the actual results. Bina calibrate kiye hue, ab aap apna weight lete hain, aur us weight ko lene ke pehle aap us par aap dekhe to pehle se wo 10 kilo extra dikha raha hai. Us par aap khade ho gaye to aapka weight 80 kilo hai, wo 90 kilo dikhayega. Iska matlab ki there is error, ye measurement ka error ho gaya. So whenever we go for measurements using these characterization tools, we have to be very cautious, and we have to first calibrate machine. And metrology is what, developing standards for our own machines is very important. First everybody has to calibrate the machine and then start working, and it is not a one day job. Every day whenever you start your experiment, the calibration should be done in advance. Then hypothesis, sometimes the hypothetical explanation are actually injected in the system, which is not the natural outcome. आपको लग रहा है, आप कहीं से मन में आपके हंच है कि ऐसा होना चाहिए, और आपने उसको जबरदस्ती उसमें पिलाने की कोशिश कर दी, वो ठीक नहीं है. प्रिडिक्शन शुड बी लॉजिकली अराइविंग, इट शुड बी लॉजिकली डिडक्टेड फ्रॉम द हाइपोथेसिस, एंड द एक्सपेरिमेंट इज व्हाट इज टेस्ट ऑफ ऑल. यू प्रॉपरली कैरेक्टराइज्ड योर हाइपोथेसिस वाज गुड, यू प्रिडिक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ लॉजिकल डिडक्शन, देन ओनली योर एक्सपेरिमेंट इज सपोज टू बी कंसिडर्ड एज द good experiment. Not only that, once you do the experiment, you should have reproducibility. If suppose same experiment is done by somebody else or is done on some other occasion, you should get all the results reproduced verbatim as such. Aur iske liye zarurat hoti hai ki hum log peer review karate hain, bahar bhejte hain, logon se jaanch karate hain, dusron se dikhate hain, aur uske baad fir hum log apne result ko publish karte hain. ऐसा नहीं है कि जो रिजल्ट पब्लिश हो जाता है वो
परफेक्ट है, उसमें गलतियां नहीं हो सकती, उसमें भी गलतियां हो सकती है, वो भी ह्यूमन एरर का और एक तरह से नेग्लिजेंस का पार्ट होता है कि पीपल डू नॉट कोरिलेट, पीपल डू नॉट गो थ्रू दोज अर्लियर फाइंडिंग्स एंड दे एक्सेप्ट दैट दिस इज कमिंग एंड दे शुड बी देयर, सो दे एक्सेप्ट एंड देन इट गेट्स पब्लिश्ड. So how science should be conducted? So in this case, we can say that universalism, communalism, and disinterestedness. Universalism means it requires that science be independent of race, color, creed, and that it should be essentially international. Communalism doesn't refer to that communalism which we talk about. It requires that scientific knowledge should be public knowledge. It should not be limited to one community. That the results of research should be published, that should there should be freedom of exchange of scientific information between scientists everywhere, and that scientist should be capable of communicating the scientific results into the in the community. Disinterestedness was it requires that the results of bona fide scientist scientific research should not be manipulated to serve considerations such as personal profit, ideology, or एक्सपीडियंसी की जल्दबाजी में 20 पब्लिकेशंस करने इसने आपने कुछ भी रख कर दिया. और दे शुड बी ऑनेस्ट एंड ऑब्जेक्टिव. इट शुड नॉट मीन दैट रिसर्च शुड नॉट बी कॉम्पिटिटिव. कॉम्पिटिटिव करिए, लेकिन कॉम्पिटिशन का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि किसी को धक्का मार के आप आगे बढ़ जाइए या अपनी लाइन लंबी करने के चक्कर में आपने गलत तरीके अपनाए. ऑर्गेनाइज स्केप्टिसिज्म is it requires that statement should not be accepted on the word of authority. बहुत बड़े साइंटिस्ट है, उन्होंने कह दिया, मान लिया हमने. किसी भी बड़े साइंटिस्ट ने कोई बात की या बड़ा वैज्ञानिक है उसने कहा, उसको भी तैयार रहना चाहिए कि ही कैन बी एनी टाइम आस्क्ड क्वेश्चंस अबाउट द ट्रुथ विच ही इज गोइंग टू रिवील. सो एवरीबडी हु इज इन्वॉल्व इन टू दिस रिसर्च बिजनेस, आई विल नॉट से बिजनेस बट हु इज इन्वॉल्व इन टू रिसर्च इज इन वॉट इज इन द क्वेस्ट ऑफ ट्रुथ. सत्य की के अन्वेषण में हम लोग लगे और सत्य के अन्वेषण में जो भी लगा हुआ है उसको एक दूसरे से ये अपेक्षा करनी चाहिए कि हमारा सत्य अगर सत्य घटे बढ़े तो वो सत्य नहीं है. एक छोटा सत्य हो गया, एक बड़ा सत्य हो गया, तो सत्य घट बढ़ का कोई एंड नहीं है कि आप कहां तक आप चले जाए. तो इस बात को अगर हमेशा ध्यान में रखें कि सच का कोई घटना बढ़ना नहीं है, सच तो सच है जो है वो है, और झूठ जो है वो उसका तो झूठ पर झूठ आप बनाते जाइए, उसका कोई अंत नहीं. सो दिस शुड बी टेकन इनटू कंसीडरेशन. एंड द सेकंड क्वेश्चन व्हिच आई आस्क्ड दैट व्हाट साइंस शुड बी कंडक्टेड, व्हाट साइंस शुड बी कंडक्टेड. सो अगर आप जाइए यूटिलिटेरियनिज्म में तो ये जो प्रॉब्लम्स आपके सामने हैं और आप देख रहे होंगे कि यूनाइटेड नेशंस के भी जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं वो भी इसी बात को बताते हैं. हेल्थ एंड ह्यूमन वेलबींग की बात हो या फिर जो इस समय जो डिजीजेस हैं जो आपके सामने चैलेंजेस हैं उनके लिए काम किया जाना चाहिए. ये जो हम ओवर कंजम्पशन है, अनसस्टेनेबिलिटी है कि केवल हम ही लोगों की लाइफ नहीं बल्कि धीरे धीरे आगे चल करके ये जितने फ्लोरा फौना है दे आर ऑल्सो अंडर क्वेश्चन. सो आवर रिसर्च शुड नॉट लीड टू दीज काइंड ऑफ सिचुएशन इन विच आवर बिहेवियर बिकम्स अलार्मिंग. अब आप आइए दूसरा पार्ट ये है कि अगर हम लोग बिजनेस में खास करके मैनेजमेंट साइंसेस और दूसरे उसमें करें तो उसके लिए रीजंस क्या है, व्हाई शुड वी हैव एथिक्स फॉर मैनेजमेंट एंड अदर डिसिप्लिन्स. बिकॉज वी हैव टू फुलफिल पब्लिक एक्सपेक्टेशंस फॉर बिजनेस, वी हैव टू प्रिवेंट अदर्स टू गेट हार्म्ड, वी हैव टू इम्प्रूव आवर बिजनेस रिलेशंस. इफ यू आर नॉट एथिकल, इफ यू आर नॉट फॉलोइंग दोज मॉरल नॉर्म्स, डेफिनेटली पीपल विल नॉट रिस्पेक्ट. Productivity of employee will not improve. Penalties, business protection, employees from employers, their protection. These are some of the things. And at the end, the morality of the person who is involved into that business. So you have to have all these ethical principles in the managerial aspect also, in organizational functions, accounting ethics. For example, in management, if you are preparing final statements, profit and loss account, if you are going to change the figures on your own sweet will, nobody will believe, and sometimes the management accounting principles will lead to wrong notions about your factory, about your organization. So that ethics should be always be built in this kind of system.
in history of, I'm not going to talk about again, but we have already talked about this. So now coming to the second part, human subjects, और ये खास करके biological area में जो लोग काम कर रहे हैं, हमारे देश में कठिनाई है कि हम लोग एक 360 degree का opportunity available नहीं है. कोई चीज हमने develop किया, drug मान लीजिए, उसकी efficacy तय कर ली, उसके therapeutic value को देख लिया, उसको हमने ले जा करके animal research पर काम कर लिया या cell line पर कर लिया, so in vivo हो गया या in vitro हो गया, उसके बाद हमको आगे चल करके अगर human trials करने हैं तो मेरा काम यही कहीं रुक जाता है. या तो हमने बना के बता दिया कि इसको कैरेक्टराइज करने के बाद कि नाउ दिस इज व्हाट आई एम प्रपोजिंग, अनलेस अदरवाइज यू गो फॉर ह्यूमन ट्रायल्स, और उसके पहले तमाम चीजें की जानी हो. तो ये 360 डिग्री का जो आपका पूरा साइकिल है, दैट इज नॉट अवेलेबल, बिकॉज ऑफ दैट वी आर लैगिंग बिहाइंड. सो वी डू लार्ज नंबर ऑफ सच एक्टिविटीज इन आवर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस इन विच वी प्रोड्यूस अ लार्ज नंबर ऑफ पेपर्स, बट इफ व्हेन इट कम्स टू the product or devices, it is limited, its reach is limited, right? So in that case, now the government of India, especially through new education policy and this DHR which is coming up, we are recognizing this part. But prior to that, sometimes our country is used as a place where human trials can be done. Why? Because we compromise with these ethical principles, in which the respect for human dignity, respect for free and informed consent, the person on whom we are going to make a trial, he should be informed. He should not be coercively used as an experimenting animal. The respect for vulnerable persons, respect for privacy and confidentiality, respect for justice and inclusiveness, balancing harms and benefits, minimizing harm, maximizing benefit, these are the guiding principles our subjects are human beings. If we are having this clinical trials, we should have these kind of things in practice. In Western world, it is not possible to have human trials easily. So sometimes our drug companies inject some of the medicines here, and then that trial is done without informing, without following these things. When it is about qualitative or quantitative data. So quantitative data is logic rests on generalizability. कोई भी चीज आप करें तो केवल एक चीज पर करके, एक कोई आपने ऑब्जेक्ट लिया, उस पर आपने कोई ऑब्जर्वेशंस ले लिए, और उसके बाद आपने कहा कि नहीं तो सब पर लागू होता है. एक आदमी एक मछली है, वो गंदी है, तो पूरी तालाब की मछलियां गंदी है, दिस इज नॉट गुड. सो लॉजिक रेस्ट ऑन जनरलाइजेबिलिटी एंड रिप्रेजेंटेटिवनेस. सैंपल साइज इज ऑलवेज ए क्राइटेरिया फॉर जजिंग रिगर. आप 5 लोगों पर कोई क्वेश्चनायर लिख करके उनसे उनके आंसर लेकर करके और उसको generalize कर देते हैं, साहब ये तो पूरे झांसी में applicable है, is not correct, is a judging error. Respondents can refuse to answer questions and then you are taking that as if you have completed the questionnaire. Qualitative approaches, these are designed to best reflect experiences. कभी कभी क्या होता है कि किसी का हम प्रश्न नहीं, हाँ ना, या उनके उत्तर नहीं पूछ सकते, तो उनसे उनके experiences उनसे qualitatively लिखते हैं. अब qualitative जो researches होती है वो बहुत ही informal होती है, उनका structuring बहुत properly नहीं होता. तो logic जो है वो कहाँ, कैसे logic build करेंगे आप? Logic जो है वो quantitative issues, इन पर भी जब भी हम ध्यान रख रहे हो तो इनका ध्यान हमको रखना होगा. And the confidentiality and anonymity, आज आप देखते होंगे कि आपका your personal data is being compromised by Google, by Facebook, by many other, which is not considered ethical. Likewise, if I am collecting data as a primary data, so it is my responsibility not to reveal, not to make it public, unless otherwise a written consent is available with me from the person from whom I have taken the data. So these are the obligations of researcher. We have to follow the code of ethics. And following the code of ethics means we have to be always objective. कहीं पर subjectivity नहीं आना चाहिए, कोई भी misrepresentation नहीं होना चाहिए, preserve anonymity and confidentiality. And we should always go for competing the research proposals. कहीं पर किसी को धक्का मार के किसी को आगे, ये नहीं होना चाहिए. Competing research proposals के लिए जो normal process है, normal process का मतलब following all those ethical values, we have to move ahead. And I guess I have completed 1 hour and a few moments, few minutes are there for
asking questions. If you have any questions, kindly ask. Otherwise, I can conclude here because I have by and large covered most of things which is required to be understood from the viewpoint of philosophical aspect instead of going for like more detailed analysis. Thank you very much.